गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो आज हम सीखेंगे साउंड्स ऑफ वॉवेल ई। साउंड्स ऑफ वॉवेल ई। तो जो पहला साउंड हम सीखेंगे ए। ठीक है, ए पहला साउंड हम सीखेंगे ए। ई का साउंड है ए। बी का साउंड बा। ए ड बेड। र ए ड रेड। फ ए ड फेड। एफ का साउंड है फ। डी का साउंड इसमें कॉमन आ रहा है, ठीक है, और ई का साउंड कॉमन आ रहा है। तो आप लोगों को किस बात की ध्यान रखने की ज़रूरत है, उसका जो फर्स्ट अल्फ़ाबेट जो लिखा हुआ है आपको उसका साउंड ध्यान में रखने की ज़रूरत है। फ ए ड फेड। व ए ड वेड। ठीक है। ह ए न हैन। यहाँ पे एन कॉमन है और ई कॉमन है, ठीक है। तो एन का साउंड है न और ई का साउंड है ए। तो ह ए न हैन। म ए न मैन। पी का साउंड है प ए न पेन और टी का साउंड होता है ट ए न टेन। ठीक है। यहाँ टी कॉमन है सभी में। टी का साउंड यहाँ पे ट और ई का साउंड पता तो चल ही गया होगा पहले दो से, ए है। तो न ए ट नेट। प ए ट पेट। ज ए ट जेट। व ए ट वेट। ठीक है, ये हो गए पहले। अब थोड़ा कुछ बड़े वर्ड्स देखते हैं। तो यहाँ पे पहला है एन का साउंड है न। एस का साउंड होता है स और टी का साउंड होता है ट। तो यहाँ पे एस टी सब में कॉमन है, ठीक है। न एस ट। तो ये एस टी एक साथ ऐसे नहीं पढ़ेंगे, न एस ट न एस ट, ऐसे नहीं पढ़ना है। तो एस और टी को एक साथ पढ़ेंगे स्ट स्ट स्ट। ठीक है, स्ट। तो न ए स्ट नेस्ट। सी एच का साउंड यहाँ पे च। प्रीवियस ए वाले साउंड में सी एच का साउंड हमने देखा था सी एच ए आर टी था, कार्ट। तो वहाँ पे सी एच का साउंड हमने क लिया था, पर यहाँ पे सी एच का साउंड होगा च। ठीक है, च ए स्ट चेस्ट। ठीक है ना। एस टी का प्रोनाउंसिएशन हम एक साथ करेंगे स्ट स्ट। ठीक है, स्ट। तो च ए स्ट चेस्ट। रीडिंग में इजी हो जाते हैं ऐसे छोटे छोटे ट्रिक्स के साथ में। रीडिंग जो बच्चों को नहीं आती है वो इजीली सीख जाएंगे। टी का साउंड है ट ए स्ट टेस्ट। बी का साउंड है ब ए स्ट बेस्ट। ठीक है, बेस्ट। फिर आगे है ड ए स्क। यहाँ एस और के का प्रोनाउंसिएशन हम एक साथ प्रोनाउंसिएट करेंगे उसको, एस और के को स्क। ठीक है, ड ए स्क डेस्क। एस टी देखिए पहले भी आ चुका है नेस्ट में। तो यहाँ पे आर ई एस टी। र ए स्ट रेस्ट। एफ ई टी सी एच। तो सी एच का साउंड तो यहाँ पे च था, यहाँ भी च ही है। ठीक है, एफ फ ए, पर यहाँ पे टी सी एच का साउंड कॉमन है। इनको कंबाइन करके एक साउंड बोलेंगे तो फ ए च। यहाँ पे टी थोड़ा सा साइलेंट है, इसको फैटच नहीं बोल सकते, तो यहाँ पे टी इसका थोड़ा साइलेंट है। ठीक है, तो ये हो गया फैच। क्या हो गया? फैच। इसका टी साइलेंट हो गया है हल्का सा, उसका साउंड दब गया है, बाकी के साउंड उसको ओवरटेक कर लिए हैं। के ई टी सी एच का साउंड एक साथ कंबाइन करना था। ठीक है, तो कैच कैच। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए प ए न स। तो इसका साउंड एन और एस का साउंड कंबाइन। इन वर्ड्स में जो लास्ट के जो दो वर्ड्स हैं उनका साउंड, उनका प्रोनाउंसिएशन हम एक साथ कर रहे हैं। जैसे एस टी का हमने प्रोनाउंसिएशन किया है स्ट, ठीक है, उसको स ट नहीं बोल सकते। एस के का प्रोनाउंसिएशन हमने किया स्क स्क।
यहाँ टी टी सी एच, तो यहाँ टी साइलेंट हो गया है, ठीक है। सी एच का साउंड थोड़ा ज़्यादा आ गया है और टी का साउंड हल्का दब गया है, तो एफ ई टी सी एच, तो ये हो गया फैच, ठीक है ना। यहाँ पे ई एन एस है, तो यहाँ एन और एस का साउंड हम ऐसे लेंगे, प एन स, तो ये पेन सी हो गया। ये डेंस तो यहाँ अलग अलग ले सकते हैं, तो प ए न स पेंस, डी ई एन एस डेंस, पर यहाँ पे सी और के का साउंड एक साथ लेना है, क, ठीक है। डी ई सी के डेक, ड ए क डेक, प ए क पेक, ठीक है। तो ये थे हमारे ई के साउंड्स। आई होप आपको समझ में आया हो, ठीक है। थैंक यू सो मच।